ये गुजरात का ब्रांड है सोशियो, और यहाँ सारे लोग इसको बहुत पीते हैं। लेकिन अभी मैंने इसको पिया तो मेरे को ऐसा लगा इसका टेस्ट कुछ कफ सिरप जैसा है। कफ सिरप में काफ़ी ज़्यादा कुछ बनाया है इन्होंने, मिक्स करा है, कार्बोनेटेड कफ सिरप। मैंने आज पी लिया है, अब मैं पीऊँगा नहीं इसको, मेरी हिम्मत नहीं इसको पीने की। ये मेरा रिव्यू है अपना पर्सनली मुझे अच्छा नहीं लगा, वैसे लोग पीते हैं तो टेस्टी है।